लक्की और चंचल की जंगल यात्रा। जंगल में एक सुनहरी सुबह थी, जब लक्की और चंचल साथी दोस्तों संग खेल रहे थे। खेल के बीच में एक अजीब आवाज सुनाई दी, जो सबसे पुराने पेड़ की ओर से आ रही थी। इस अनोखे रहस्य ने उनकी जिज्ञासा को जगा दिया। ध्यान से मार्गदर्शन के लिए हिम्मत हाथी की ओर बढ़े। हिम्मत ने अपने अनुभव से आवाज की दिशा का अंदाजा लगाया। साथी दोस्त डरपोक मगरमच्छ गोलू भी शामिल हुआ, अपनी हिम्मत जुटाकर। अन्वेषण के लिए चारों ने मिलकर एक अद्भुत योजना बनाई। चारों दोस्त मिलकर अनेक बाधाओं को पार करते हुए अजीब आवाज के स्रोत की ओर बढ़े। गहरी झाड़ियों और लंबी लताओं के बीच उनकी दोस्ती और टीम वर्क कई चुनौतियों को पार करने में सहायता करती है। उनकी यात्रा में हर मोड़ पर नया रोमांच था। अंततः उन्हें पता चला कि वह आवाज कुछ नहीं, बल्कि पेड़ पर फंसा एक पंछी था। चारों ने मिलकर उसे सुरक्षित बाहर निकाला। इस सफलता ने उनकी दोस्ती को और मजबूत कर दिया। गोलू की हिम्मत रंग लाई और उसने दोस्तों से अपने डर पर काबू पाना सीखा। अगली बार इस तरह के रोमांचक सफर का आनंद उठाने के लिए तैयार रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ इन मजेदार यात्राओं का हिस्सा बनें। अपने दोस्तों को साझा करें और जानें कि कैसे टीम वर्क और दोस्ती हर चुनौती पर जीत दिलाते हैं।